तो आज है हमारे पोल्ट्री फार्म ब्लॉक का डे 59। कल हमारी चिक्स जो है वो 2 महीने के हो जाएंगे पूरे। धूप आ गई है, सुबह का टाइम है। चिक्स हमारे धूप ले रहे हैं आराम से बैठ के। और साथ ही साथ में फीडर कल हमने आधे से कम ही भरे थे, लेकिन तीनों ही फीडर जो हमारे हैं वो पूरे खाली हो गए हैं, साफ़ कर दिए हैं। अभी थोड़ी देर के बाद इनको फीड मक्खी का दाना और बाजार में मिक्स करके डालते हैं। आधे आधे फीडर भर देंगे, क्योंकि अभी इनका वेट भी 800-900 ग्राम का हो गया है। तो चिक्स जो है वो दिन में एक दिन निकलता है और फीडर जो है वो खाली हो जाता है। तो मुर्गे हमारे अभी 800-900 ग्राम के हैं और जो मुर्गियां हैं वो 600 से 700 ग्राम की हैं। कुछ दिन के बाद जब नया स्लॉट आएगा तो हम इन्हें दूसरे फार्म में शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि अभी बड़े हो गए हैं। और साथ ही साथ में अब इन्हें नीचे बूरा भी डालेंगे, क्योंकि सर्दियाँ बढ़ गई हैं। चिक्स जो हैं वो बूरे में बहुत आराम से रहते हैं और मोर्टेलिटी के चांस भी सर्दी में बहुत कम हो जाते हैं। साथ ही साथ में आज हम इन्हें हाइड्रोक्लोराइड टेट्राक्लाइन नाम की मेडिसिन फिर से देंगे, जिससे आपके चिक्स को जो भी इन्फेक्शन होता है वो इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। और मेडिसिन ग्रोथ के लिए भी बहुत अच्छी है, तो आप दे सकते हैं। और जो भी भाई पोल्ट्री की टिप्स चाहता है वो डीएम कर सकता है। और जो चिक्स ऑर्डर करना चाहता है देसी कड़कनाथ, उसके लिए भी हमें डीएम कर सकते हैं। साथ ही साथ में हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लीजिए।